गाइस, गुड इवनिंग। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे व टाइपिंग की तैयारियां कर रहे होंगे। तो अभी अभी हमीरपुर कर्मचारी आयोग की तरफ से नोटिफिकेशन आई है जिसमें बताया गया है कि जितने भी आपके जब अब टाइपिंग का टेस्ट होगा तो उस दिन सबसे ज़रूरी यह है कि आपको जो रिवैल्यूएशन के लिए डॉक्यूमेंट्स लेके जाने थे उन्हें मना कर दिया गया है कि अभी आपको उन्हें लेकर आने की ज़रूरत नहीं है। वह इसमें यह भी बताया गया है कि अगर आपको किसी से संबंधित कोई भी जानकारी चाहिए तो उसके लिए आप जो उनका टोल फ्री नंबर है उस पर कॉल कर सकते हैं, वो जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसमें यह बताया गया है कि जो ये एग्ज़ाम होगा ये हमीरपुर की कंप्यूटर लैब में होगा और इसमें यह भी जानकारी दी गई है कि अभ्यर्थी को एडमिट कार्ड आयोग की वेबसाइट hpssb.hp.gov.in पर डाउनलोड लिंक से प्राप्त करनी होगी। वह एडमिट कार्ड डाउनलोड करने की सुविधा जल्द ही उपलब्ध करवाई जाएगी और साथ ही ऑनलाइन रिक्रूटमेंट एप्लीकेशन की एक प्रति तथा पूरी तरह से भरा हुआ फोटोयुक्त एडमिट कार्ड ही साथ लाना होगा। और ज़्यादा जानकारी के लिए आप कार्यालय पर कॉल कर सकते हैं। धन्यवाद। Gave you too much, now I'm swallowed.